एक छोटे से गांव में मीठी नाम की एक चालाक बिल्ली रहती थी। वह हर सुबह खेतों में टहलने जाती और पेड़ों की छांव में आराम करती। एक दिन खेत में उसे एक घायल चिड़िया मिली। मीठी ने उसे नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि उसे अपने घर ले गई। उसने चिड़िया की चोट पर पत्तियों से पट्टी बांधी और दाना पानी दिया। कुछ ही दिनों में चिड़िया ठीक हो गई। वह उड़ने लगी, लेकिन मीठी को कभी नहीं भूली। हर सुबह वह मीठी के लिए फल लाती और दोनों अच्छे दोस्त बन गए। मीठी की दया और समझदारी पूरे गांव में मशहूर हो गई।